तो वही सारा काम अपन ने कर दिया शुरू। गाड़ी में बैठ के आज अपन ने जाना है टाटा में सर्विस करवाने, जो कि अपने गोडाउन के बिल्कुल पास में है। तो भाई पहुंच गया अपन टाटा में। टाटा में पहुंच के अपन ने करवाई एंट्री। एंट्री करवा के फिर अपन चाल पड़े भीतर। भीतर जाकर फिर धनोती कही मना मगा धनो देख, आज तेरी सहेली खड़ी है सारी बखड़ी शामी। तो दोनों बोली ना, मेरी को नहीं है, तेरी है पिछाण। तो भाई फिर दोनों थी करवाया इनका इंट्रो। मैंने भी तो अड़ते लेके थे ये। हाँ अड़ते ले गए थे दोनों, लेकिन मालिक आड़ तो सारी दौड़ी दौड़ी खड़ी है। वह लाल भी तो खड़ी है, देख श्यामी देख। हाँ ठीक है मालिक, देख ले दोनों मिल ले, तेरा परिवार फैमिली तो मिलना हो तो। ना मैं को नहीं मिलती। तो भाई हम आगे दोनों की डॉक्टरी करवाने, क्योंकि इसका हो रही थी थोड़ी सी दिक्कत। इसके पाँव चलने थे भांगे भांगे पीछे वाले। तो भाई फिर हमने इसका रैंप पर लगा के इसका नीचे तो फिर कराया चेक। तो उसमें कुछ ज़्यादा मैंने पाया को नहीं, तो मैं लिकड़ दिया भाई बाहर। बाहर लिकड़ के फिर मैं बुला के ले आया दो तीन डॉक्टर ने लगा दिया भाई इसका सुए आडे टेढ़े। देख लो तुम, ये आडे टेढ़े सुए इसका पिछाड़ा पैर सीधा करने खातिर इन लगाए। और जिसमें कि शामी स्क्रीन लग रही है, उसमें इसका सिस्टम चेक होने लग रहा है। तो भाई उसका बाद में फिर दोनों बोली मालिक, मैं कहा ना, चुपचाप करवा ले चेक। तो भाई इसका चेकअप चालू था। चेकअप चालू के दौरान इसका दो प्लेट आगे भी लगा दी, ये टायर का आगे लगा रखी। फिर इसने आराम आराम से पीछे करने लगे डॉक्टर। तो भाई दोनों डर रही थी। इतना आगे चाह चाह पी, चाह पी कर भाई फिर हमने कराया सीधा यूरिया फुल। यूरिया इसमें गलवाना पड़ा है 3000 किलोमीटर पर समथिंग। बाकी जो भी हो भाई, गाड़ी टाटा की और चप्पल बाटा की, ठीक है। और भाई उसके बाद में करवा के यूरिया यूरिया हमने फुल। फिर ले ली इसकी पर्ची। और पर्ची ले गए, पर्ची में कितना आया, 870 का आया, 15 लीटर। 15 लीटर करवाए अच्छा भाई, या इसकी स्लिप। और उसके बाद में फिर हमने गाड़ी कर ली लोड, डॉक्यूमेंट लिए धर। डॉक्यूमेंट धर के बिल लेके मार दी स्लप। स्लप मार के ना भाई हम फिर ये सुई तो हमने वेर आया पूरी चढ़ जाए अपने 130 150। फिर भाई डाल दिया गियर। फिर करी दोनों के बातचीत। वो रास्ता है कुछ गोडाउन का। हाँ तो दोनों तेरा क्या हाल चाल है? ठीक हूँ। तो तेरा डॉक्टर ने किसा के इलाज लूज करया? किन्ने कौन करया नु, तू क्या करती बिना काम में? कोई बात नहीं जी चले। ये दोबारा फिर अगर एक्टिंग बाजी करी तो फिर डॉक्टर के लेके जाओ। ना इनको नहीं करूँ। ठीक है तो क्या हाल चाल? ठीक है भाई योगी। और के लेकर आज तू? भाई मन्ना ना मेरा गली जिम में तो बाहर बैठा था हॉल में। अच्छा चल मैं देखूँ खोल कर। ठीक है भाई। भाई भिंडी की सब्जी है, अचार है, रोटी है। ठीक तूने का तार बेरा को नहीं, ये तो ये देखिए खोले बच्चा। चलो ठीक है तो खा ले आई। चलो ये भाई आज टाइम था घर लेकर टिफन टापन छुट्टी लाड ले। तो मिलते हैं गोलू का। हाँ तो भाई व्हाट आर यू डूइंग लाडले? भाई साहब क्या बजे 1 मिनट फोन दिए? उरन दिखा उरन दिखा उरन दिखा उरन दिखा। भाई साहब 4:50 पर रोटी खाना लग रहा है। तो यार सुबह की कौन खाई, वो तो तेरी गलती है। 2 बजे तो नहीं खावा है। सचम सच बता गोलू, तने कहवे रोटी खाई से? ना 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 ना।
बता दे लाडले, फोन कैमरा बता दे लाडले। ये यो क्यों भाई, यो न्यू न्यू बता। हाँ भाई साहब, रोटी चूर के और खांड खूंड, ठीक है गोलू। हाँ और सत्ती मूंगफली भी। हो अब तू देख बेटा, अब तू गया, अब तू देख। तू अब देख, तू अब तू गया बेटा। मामा जी क्या खाओ है कमेंट में बताइए कि अलग हमारे कमेंट में मेरा हम लोग देखने पड़े हैं लेकिन फिर भी कोशिश करिए एक दो भाई कमेंट में विकास करिए जो सह के हैं। अपना नाम कौन मेरा मामा जी? मेरा नाम है मैं तो काट दे रहा देख लाइक ला आज ऑफिस से जल्दी क्यों आया? अरे यार मैं स्टैंड नाड़े रहो तो मैं कौन सुगाऊं के कौन सुखावा के जा जाके कपड़े सुखा फटाफट जा, हाथ में खेले रहे ये स्टैंड पर तक ये तारा है ना। सच्ची बता दे गलो, ना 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 काम करो बेटे, काम मैं और काम हाँ तेरी असलियत दिखाता हूँ अभी दुनिया को। तू गया देख, तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। तो वही फिर आ गया भोजन करके, जय भोजन की बोल के हे अन्नदाता में मिले जाइए। और भाई राम राम सारे भाई अनाज की।